नन्हे शहर को कन्वेयर बेल्ट पर टिकी धातु की शीट पर रखा गया था। बेल्ट में फंसते ही वह नीचे खींच गया और ऊर्जा जमा होने के साथ वह और मुड़ता गया। और जब वह परत अचानक मुक्त हुई तो ऊर्जा एक साथ बाहर निकली, जिसने उस छोटे से शहर को हिला दिया, यह दिखाते हुए कि जब एक टेक्टोनिक प्लेट दूसरी के नीचे खिसकती है तो क्या होता है। यदि इसमें पर्याप्त घर्षण पैदा हो जाए तो अचानक हुआ विस्फोट जमीन को फाड़ सकता है और मिनटों में पूरे शहरों को नष्ट कर सकता है।